So I have shared the document to all of you regarding the practical 5 multinomial logistic regression or baseline category logit models. Am I audible to all of you? Yes, sir. So we have already discussed the problem while discussing the theory part of a multinomial logistic regression. The same example we are referring over here, but again I will just repeat the same example. We have the data of a primary food choice. So a study of factors influencing the primary food choice of alligators was carried out, and for the state study, 219 alligators captured from the 4 Florida lakes. So it is a study of that, what are the factors which are influencing the primary food choice of alligators. And to carry out this study, they have captured the 219 alligators from the 4 different lakes of Florida. The nominal response variable is the primary food type. That means my study variable is primary food type, and it is of a nominal in nature. So we can say that we have a response model with the nominal response. Okay. And if the nominal response having a more than 2 category, then we can say that it is a multinomial response. And we apply the logistic regression on that. That is how it is known as a multinomial logistic regression. We will keep any one of the category as a baseline category. So sometimes it is also known as a baseline category logit model. So the study variable is a primary food type in volume found in the alligator stomach. So they have just studied the alligator stomach, and they have identified what is the primary food type. That is the study variable. And this study variable has the 5 category. One is a primary food as a fish, invertebrate, reptile, bird, and others. So the invertebrates include the apple snail, aquatic insect, and crayfish. The reptiles were primary turtles, although one stomach contained the eggs of 23 baby alligators released in the lake in the previous year. The other category considered the amphibian, mammals, plant material, stones, and other debris, or no food or any dominant type. Okay, so we have a how many category? 5 category. One is a fish, other is the invertebrate, third is a reptile, fourth is bird, and fifth is the other. Others contain this, all the things. Okay. So table is classified, the following table, that this table is classified according to the L. L means lack of capture. So this is nothing but the lack of capture. What are the lakes? So Hancock, Oklawaha, Trafford, and Georgia Lake. So we have a Lake Hancock, Oklawa, Trafford, and Georgia. Second variable is the gender, whether the alligator is a male or female. And third influencing variable is the size of the alligators. If it is less than 2.3 meters long, then it is assigned as a less than or equal to 2.3. And if it is beyond the 2.3 meters long, so it is a greater than 2.3. So we will assign them, this is as a small, and this is as a large. Okay, the small alligator as well as the large alligator. And in between, this is a contingency table is given. Suppose an alligator is from the Hancock Lake, whose gender is male, whose size is less than 2.3 meter long, and the primary food choice is a fish. So how many such alligators they have captured? So they are captured, and they are the 7. Similarly, their primary food choice is 1. Then how many capture from the Hancock, who is male, who is small? So that is, has the primary food choice is an invertebrate, likewise. So this is the frequency is given. Frequency is number of alligators who has the primary food choice is a fish, who is a small in the length, alligator is of gender male, and capture from the Hancock lake.
So we have this information is given, and it has been asked that use baseline category logic model to investigate the effects of L, G, and S on the primary food type. So we will do this practical in a two part. One thing is that first we will not consider the gender. Okay, we will consider the Hancock and the size. And then second part, you have to just add the gender, what happened. Or one way we can see that, okay, let us add the first the lake gender and size, and then whether the gender has the significant impact on the primary food choice or not. So that we can verify. So one part I will do, and the second part you have to perform. So what I do, I will perform the study of the effect of influence of the size of the alligator and the lake of the alligator on the primary food choice. And the second part is in the homework, where you have to add the gender variable and then you have to estimate the probability of each. So here, this is the models, and last, and this data is taken from the Clint Murray, from unpublished manuscript by the Pilney and the Murray. And this data is available in the book AgretSE, Categorical Data Analysis by AgretSE. So one can also refer that. Now, when you talk about the multinomial logistic regression, we know that. We know that it is a log of pi j x upon pi capital J x alpha j plus beta j dash x, okay, and where j equal to 1 to j minus 1. Is that clear? Okay. Or you can say that x dash beta j, it is up to you, that is no issue. We'll verify again. So this is the model, okay. Alpha j is nothing but intercept and beta j is a slope. So again, I will come to that part. So here j is running from, what is capital J? Capital J is nothing but total number of categories. In our case, how many food choice? How many? Five. It is a five. So what is the J? J is equal to five. So, and so it means that small j is running from 1 to 5 minus 1, that is 4. And in denominator, there is a last category is a reference category. So we have to keep last category as reference category. So that is how it is known as a baseline category model. So in our case, we will keep the last category as reference category. So we will say that fish is in reference. So we have to arrange our data in a such a way that that fish should be in the reference. So I will show you that how to do that. Okay. Here beta J contained in beta, there are three variables, beta 1, beta 2, beta 3. Okay. If I am saying it is J over here, so let us say J is here. What is the first variable? It is the lake. Second one is, there are three parameters. The parameters Spice. Associated with the lake is beta 1. Second is the parameter associated with the
gender, and third is the parameter associated with the size. size. Okay, so we have a three variables, and how many logit equations are there? Capital J minus one. In our setup, we have a five category. So we have a how many logit models? Four logit models. Okay, however, we are developing the models for only two influencing variables. Okay, so what are the steps first step is that import data. Which command we will apply? I have shared you the data file in the Excel format. So I will store them as a read.csv, assign them in a foo file.choose. And because header is there, so header equal to true. So my data is imported. Second part is I have to see that what is the nature of variable. If the variables are not categorical, then I have to perform the categorical models. So I have to in alphabetical, if you look at this data, so which come first? Bird come first. Second one is fish. Third one is invertebrate. Fourth is other, and five is a reptile. Okay, but I say that my last category should be fish. So I have to do the re-level. So I have to perform the re-leveling of the data. So perform re-level. Sir, yes. जो आपने yes. पहले वाला लेबलिंग किया ना, वो कैसे किया फिर से समझाइए। कौन सा? ये ऊपर ऊपर गया ना, रिलेबल के पहले। ये हम आर की बात कर रहे हैं। आर में जब भी आप वेरिएबल एंटर करते हैं ना, ये वेरिएबल जब आप उसको देखते हैं तो इसका लेवल, पहला लेवल मतलब okay, पहला कौन सा हाँ. दिखाएगा, तो अल्फाबेटिकल ही होगा। तो अल्फाबेटिक में पहला कौन सा? ओके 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 सर, ओके ओके। तो दैट इज, सो आई हैव टू परफॉर्म द रीलेवलिंग ऑफ द डेटा, एंड कमांड नेम इज ए रीलेवल। सो हाउ टू डू द रीलेवल, तो दैट आई विल टेल यू। सो सपोज द कमांड इज ए फूड, and variable name is, let us, I have stored them as a choice. Then there is a command relevel. Then relevel where you are doing, the file name is food, command name is a choice, and reference kya hoga, to usme reference badal jayega aur aayega fish. Agar aapne jis hisab se isme data file mein hai us hisab se aapko फिश लिखना है। अगर स्मॉल में है तो स्मॉल में, कैपिटल में तो कैपिटल में। तो इट विल डू द रीलेवलिंग एंड देन इट विल असाइन दी। तो ये क्या करेगा, फूड चॉइस में, रीलेवल में रेफरेंस को ले जाएगा फिश में। ओके, तो रीलेवलिंग करेगा। तो दिस गो टू द लास्ट एंड वट एवर द चेंजेस यू कैन ऑब्जर्व, दैट इज अगेन असाइन बैक टू द ओरिजिनल डेटा फाइल। सो इन दैट वे यू कैन डू दैट। वंस द रीलेवल इज डन, वट इज योर परफॉर्म ऑब्जेक्टिव इज दैट, एस्टिमेट द मॉडल। And when I am saying that estimate the model, it means that I have to estimate the parameters. So for that you require the library nnet. Nnet means it is a neural network library, and there is a command multinom, and it has the command. Which command? Multinom. So how this command works? So let us say, logit dot multi, you can give any name, there is no issue. Okay, it is assigned as a multi norm. What is your variable? So my variable is, let us say,
choice is the variable, primary port choice. It is a function of, or here it is a function of variable. I have stored them as a, let us say L for the lake, let us say lake, plus if I have stored the gender, and third variable is, let us say, size. Okay, and you have to give the, because data is in the terms of a frequency, so you have to give the weight equal to frequency. So you have to create one variable, frequency, and where the data, so data is stored into the food. So if you do that, it will calculate the estimate of the parameters. And if you further here, if you give the Hessian equal to, if you can add one more thing, Hessian equal to true. Okay, so it will take also the variance covariance matrix. इसके बाद आपको यहाँ से जाना है. Then you can just perform the summary command. So where, if you do the summary, it will give the it is giving the is the step four. It is giving estimate of parameters and standard error. Okay, and then you can calculate the p value by using just finding the summary. So there is a variable commanding, and calculate the test statistics. And that is nothing but that is by estimate by the corresponding standard error. It does not give the directly p value, so you have to calculate the p value associated to each statistic. I will show you how to do. And once it is that, finalize the model. Calculate the probability. So how will you calculate the probability? So pi j cap is nothing but, you know, it is a exponent of alpha j cap plus beta j dash x divided by 1 plus summation j equal to 1 to j minus 1 exponent of alpha j k plus beta j dash x. Okay, j equal to 1 to up to j minus 1. So therefore, pi j can be calculated, that is the probability of last, it is nothing but summation j equal to 1 to j minus 1 pi j. Okay. And if it is given that if the alligator calculate the probability of your probability of bird, probability of invertebrate, probability of reptile, probability of other, and probability of fish, when size is small, that means alligator is small, that is less than or equal to 2.3 meter long. We'll do the coding small and large, and it is captured from the Hancock. Okay. Capture from the Hancock. So lake is nothing but lake, and that is given the Hancock. Okay, so you have to calculate this probability. So how to do that?
will proceed in the R. So what is the first step? The simple, first you take the data into the R. Data frame structure, okay. If some of them are the quantitative variable, though they are qualitative, but you have given the code to them, you have to take them as a qualitative by using the variable factors. Then you do the releveling because you wish that food, in a food choice, the fish should be at the reference, and compared to fish, you can calculate others. Then to estimate these parameters, you have to require the library nNet, and there is a command multinom. Just perform this, obtain the estimate and the corresponding Hessian matrix, and then find out the corresponding test statistics, and compare this test statistics with the calculated value tabulated, or you can find out the p-value of each statistics, take the decision, finalize the models, and calculate the probability using this formula. Okay. And if the alligator of a small size, an alligator is of captured from the hen cock, then what is the probability of bird, invertebrate, reptile, others, and the fish? So that we have to calculate. Any questions to anyone up to this? No, sir. Okay, so should we jump into R directly? Yes, sir. Okay, thank you. So we can open the R. First thing is that import the data. I hope it is visible to all of you. Yes, sir. Okay. So how to import the data? So we will assign them as a food. Variable name of file, data file name is that, because data file is in the CSV format. Okay. Command name is file.choose, which is useful to browse the file. And because it is a CSV file, we have given the first row as a header. So header equal to true. Then we just try to take this file, import this file. What happened? Let us see. File name is food. Okay, it is not here, so somewhere it is food. Okay. Now we run it so we can more idea, we can have. So in that file, you can see that I have given the food is fish, invertebrate, R for the reptile, B for the bird, and O for the others. It is captured from the hen cock. The size is small and frequencies. So you can see that how I have entered the data. We will go to this. How I have entered the data. So I have taken the this particular fish, invertebrate, reptile, birds, and other as likewise. This is the my choice. If I'm talking about the fish, then I'm talking about the, what is the and because I have considered only two variables, so size is of a small, okay, and I am talking about the fish, so how many such, so that is the frequency is the 7. Similarly, I am considering the same row, if it is of an invertebrate hen cock small, then how many frequency it is a 1. So likewise, first I have completed this row, then only this combination remains the same, but this is changing, rest of the thing remains same and the frequency are changing. Then similarly third likewise. Okay,
Suppose if I wish to enter this, how to enter? So first I have to say that ki primary food choice is a fish. So first aega F. Second one is the lake name is a Oklawa. Then what is the size? It is a small size. How many fish are there? So there are two. Then you talk about the second. Next is invertebrate. It is captured from Oklawa. Size is a small and frequency is two. Likewise, the third is a reptile captured from Oklawa. Size is small, frequency is zero. So likewise, this data file is prepared. So you can see that. Have SI, Hancock small sabhi saath mein. Hancock large sabhi saath mein. Unski frequency, the FIRBO, fish, invertebrate, reptile, birds and other. So this is very important. Data file preparation is a very important while performing the analysis of the data. Okay. Sir. Oh, yes. Sir, hum first two rows hi consider kar rahe for Hancock. Kya? Wo data mein. Hancock. Nahi, ye char aayega na. Okay. कितने ऑब्जर्वेशन हुए सर सर लेकिन 20 होना चाहिए ना सर हैंकॉक का सर 20 ऑब्जर्वेशन आएंगे ना उस हिसाब से लेट मी सी 4 5 या 20 कितना है 10 है आई थिंक सर वहां पे हां तो 10 है तो मैंने सिर्फ मेल ही कंसीडर किया इसलिए ओके ओके सर तो अभी क्योंकि मैं जेंडर नहीं पकड़ रहा हूं तो आई जस्ट कंसीडर एक्चुअली आपकी बात सही है कि 10 नहीं है 20 लेने चाहिए तो आप अभी जब रिवाइज करें आप ठीक है डेटा फाइल आपके पास सही है तो आप जब आर में करने बैठते हो वापस तब आप क्या कीजिएगा 20 की 10 की जगह पे 20 का कॉम्बिनेशन बना दीजिएगा सो दैट यू हैव अ सम बेटर लार्ज सर उसको तो सर उसको मतलब वापस से कैसे करेंगे सर उसमें टेबुलेट जैसे करे आपने उसमें भी सिक्वेंसर मेल और फीमेल को सर फिर कैसे करेंगे हम लोग अरेंज सर हम ऐसा भी कर सकते हैं ना कि लेस देन है तो 7 और 16 को प्लस कर दे और ऐसे नहीं कर सकते दोनों अलग अलग है ना मेल और फीमेल को अब मैं नहीं कर सकता अभी तो हम जेंडर कंसीडर नहीं कर रहे हैं ना जेंडर नहीं कर रहे तो कर सकते शायद वैसा नहीं ऐसे नहीं कर सकते ना दोनों के मतलब मेल और फीमेल्स के दोनों अलग रहते हैं ना फूड चॉइसेस में लेकिन अभी हम लोग क्या कर रहे हैं केवल दो ही ले रहे हैं एक लेक और यही ले रहे हैं साइज ही डिफरेंस में ले रहे हैं ना वेरिएबल्स एक्स और ग्रेटर देन वैसा ले कर करके अगर वैसा अगर 40 रखना है तो वैसा कर सकते हैं निराली ने बोला वैसा कहाँ पर है नेटवर्क इशू होगा सही नहीं है क्या ओके ओके सर एग्जिट हो गए हेलो यस यस सर यस सर तो मैं ऑडिबल हूँ ना सबको हाँ यस सर अटेंडेंस का क्या हुआ फिर अटेंडेंस तो ओके सो डिड यू गेट माय पॉइंट यू हैव टू क्रिएट वन मोर वेरिएबल लेट अस सर स्क्रीन प्रेजेंट करो स्क्रीन प्रेजेंट करो ना सर ओहो स्क्रीन भी चला गया ना तो रिकॉर्डिंग तो चालू है
ठीक है, तो एक आपको वेरिएबल जैसे यहाँ पे क्रिया जेंडर का, ठीक है, तो ये सारा आप किसके लिए कैलकुलेट कर रहे हैं, मेल के लिए ये सारा, फिर सेम कॉम्बिनेशन रिपीट होगा, ओके, ये फिर देन सारा वहां पे एफ एज फीमेल चलेगा फीमेल होगा, एंड फ्रीक्वेंसी ओके, चेंज यस होगी, सर, यू हैव टू ऐड दैट. सो आपको डेटा फाइल, व्हेन यू क्रिएट द डेटा फाइल, टेक ऑल थ्री वेरिएबल्स, ओके, एंड व्हेन यू डू ओके द सर, एनालिसिस जस्ट यूज टू दिस, तो इट इज फॉर द साइज एंड द लेक, एंड इफ यू ऐड प्लस करके जेंडर ऐड करेंगे तो जेंडर के साथ हो जाएगा. So you can, if I will show you that, let us say. सर अगर हम लोग जेंडर कंसिडर नहीं करेंगे और अगर हम लोग ने फीमेल का डेटा एंटर किया है तो फिर वो फीमेल का डेटा कैसे यूज करेगा, इसमें ऐड हो जाएगा या कैसे होगा? आप तो थर्ड वेरिएबल नहीं डालेंगे तो अपने आप हो जाएगा ना, क्योंकि डेटा तो आप ले रहे हैं ना, कॉम्बिनेशन उतनी बार रिपीट हो रहा है. ओके सर, अगर आप थर्ड वेरिएबल प्लस करके जेंडर लिखा तो ही वो समझता है कि मेल फीमेल यहाँ पे अलग है, अदरवाइज उसको तो ओके लगेगा सब एक ही है. ओके ओके, तो नाउ आई एम सेइंग दैट फूड डॉलर, इफ आई एम से दैट फूड, ओ इसमें फूड ही नाम दिया है तो इसका नाम बदलना पड़ेगा हमें, फूड दिया है, ओके, सो आई विल गिव द नेम इज एज ए, let me again take choice or data, okay. And if I am saying the data dollar food and just see that which one come first, b, b stands for bird, see it is alphabetically it is showing the order. But what I need fish at the last. So what I do, I'll just make the changes in the pool. Whatever changes I am making, I wish to assign back into that file. So I'm just writing equal to. Command name is relevel. And again, where I wish to do the relevel, so data dollar pool. Okay, what relevel you are looking? I'm going to give the reference equal to. What is the reference equal to? F. Fish. Okay, हमारे में F भी है ना? अब let us verify क्या होता है. Again, I am writing data dollar food. So, fish it the come first. Okay. Okay. ठीक है, तो वो जो आप रीलेवल करेंगे तो जो भी है वो कहाँ आएगा, सबसे पहली पोजीशन में आ जाएगा. लेकिन जब हम आर में अभी एनालिसिस करते हैं तो वी विल सी कि वो फिश रेफरेंस में जाता है कि नहीं जाता है. अलग अलग कंप्यूटर्स में अलग अलग तरह से प्रोग्राम में रहता है कि यहाँ पे फर्स्ट इज द रेफरेंस, दूसरे में लास्ट इज द रेफरेंस. तो हमारा टारगेट क्या है, हमें किसको रेफरेंस बनाना है, फिश को. ठीक है, getting my point, don't look at with the theory mein to last reference cell, aur reference hum kisko rakhna chahte, fish ko. Lekin jab hum relevel karte hain r mein to alphabetically kahan chala jata hai, wo first position, aur jo first position mein jo hoga usko reference mein consider karta hai jab model karte hain. to let us see kya hota hai. We can see the others, lake, so you can see that in the lake by you can see that their reference are by default hamare paas hai na uska output. So kisko reference mein rakha hai usne, George ko. Theek hai, to Hancock, Oklahoma and Trafford teen ka output hai, iska matlab By default वो कहाँ किसको रखा, जॉर्ज को. ठीक है, तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. ओके, नाउ डेटा डॉलर साइज, तो साइज में
बाय डिफॉल्ट उसने किसको रखा है फर्स्ट पोजीशन में अल्फाबेटिकली, लार्ज। लार्ज। तो जो पहला है वो रेफरेंस में जाएगा, इसलिए यहाँ पे आउटपुट में आपको दिखा रहा है कि इसका स्मॉल का, ठीक है, साइज लेस देन 2.3 है, तो ये उसका आउटपुट है कंपेयर टू लार्ज इन दी रेफरेंस। तो वी विल सी दी एंड बिकॉज वी विश टू वेरीफाई वेदर वी आर गेटिंग द सेम आउटपुट और नॉट। सो व्हाट इज द नेक्स्ट, यहाँ पे हम कर दिया रीलेवलिंग। डिपेंड्स ऑन यू, आपको जिसको रेफरेंस रख रहा है उसको उस हिसाब से यहाँ पे करना है रीलेवल, एंड जिसको रेफरेंस रख रहा है यहाँ पे उसको आपको देना है, ठीक है। नाउ एस्टिमेट ऑफ मॉडल, हाउ टू डू द एस्टिमेट ऑफ मॉडल, आई टोल्ड यू दैट वी हैव टू यूज द लाइब्रेरी एंड नेट, ठीक है। तो लाइब्रेरी हमने एन नेट यूज किया। व्हाट इज द नेक्स्ट कमांड, सो दैट इज लॉजिक डॉट मल्टी इज नथिंग बट कमांड नेम इज अ मल्टी नॉम। व्हाट इज योर माई स्टडी वेरिएबल, माई स्टडी वेरिएबल इज फूड, सो डॉलर फूड इट इज अ फंक्शन ऑफ साइज प्लस लेक। एंड बिकॉज हियर यू कैन सी दैट इट हैज गिवन ऑल द आर्ग्यूमेंट्स व्हाट यू आर लुकिंग फॉर अदर थिंग्स और नॉट। सो हेशियन इज ट्रू और नॉट, सो दैट इफ यू बाय डिफॉल्ट यू कैन, इफ यू नॉट गिव स्टिल इट इज वर्किंग, देर इज नो इश्यू, बट इफ यू let us verify what happened. If we not give the Hessian equal to 2, then what happened? It is only giving the estimate. Here the weight equal to frequency. So frequency is a variable. Okay, sorry. Here we do not require to give the dollar sign because we are supplying the reference of the data file. So only just write the food is a function of this weight equal to frequency, frequency na study variable, it is FAREQ, and then you supply the data, so there is no issue. Now let us see what happened. It has given the output. Now if I give the dot multi, then give the say, it is giving both, so that is, it is giving the Hessian equal to 2. We do not require to give that variable. So here the estimate of model, next task is estimate of parameters and standard errors of estimate, okay. So that is stored into the summary, so you can see that दिस इज इंटरसेप्ट। अब देखो यहाँ पे क्या आया, डी आई ओ आर एफ दिख रहा है कहीं, रेफरेंस लिया साइज में, सर। देखो स्मॉल लिया, एल को कहाँ लॉन्ग, लार्ज को रेफरेंस में, लेक हैनकॉक, लेक ओकला एंड लेक ट्रेफोर्ड, जोट को कहाँ ले गया रेफरेंस में, ठीक है। तो दिस इज रेसिडुअल डेवियंस, दिस इज ए आई सी, दिस इज कॉरेस्पॉन्डिंग स्टैंडर्ड एरर्स, and how many logit equations can be possible, there are five categories, so how many, there are four logit equations are four there, so aap isko compare kar sakte hain, okay, so hamara intercept unse alag aaya, kyun aisa hua, koi bata sakta hai? सर हमने वो फीमेल्स कंसीडर नहीं किया है ना, हमने फीमेल वाला डेटा ही नहीं लिया, हमने सिर्फ मेल वाला डेटा लिया, इसलिए फीमेल का डेटा लिया होता तो हमें क्या मिलता, जो आउटपुट उसका हाफ रिड्यूस हो जाता दिया है एग्जैक्ट सेम आउटपुट आपको मिलता यहाँ मिलता। हाँ हमें चिंता नहीं है, हमने जो किया उसमें आगे बढ़ते हैं।
कैलकुलेट टेस्ट स्टेटिस्टिक कैसे कैलकुलेट करेंगे? पहले मैं यहाँ पे थीटा करके लिखता हूँ, ए डॉलर कोएफिशिएंट आएगा, तो मैम ले ए डॉलर 100 एरर्स। ऐसी देखो तो क्या होता है, स्टैंडर्ड एरर आ गई। अब यहाँ पे मैं जेड लिखूँ तो कैन आई राइट बीटा डिवाइड बाय द स्टैंडर्ड एरर, लिख सकते हैं ना, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, इसके डिवाइड बाय ये चाहिए, इसके डिवाइड बाय ये चाहिए, तो इट इज आर। ये नहीं समझते का ये मैट्रिक्स है, तो मैट्रिक्स और मैट्रिक्स वो क्या करेगा, एलिमेंट वाइज डिवीजन करेगा, एंड वी आर लुकिंग फॉर द सेम। सो लेट अस क्या आता है, तो ये मिल गया। अब देखो -2.3 डिवाइड बाय 0.68 यू विल गेट दिस आंसर। सो दिस इज द पी वैल्यू फॉर द ईच, एंड नाउ यू हैव टू टेक द एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ दिस एंड देन कंपेयर विद द 1.96, ऐसा ही है ना। जेड अल्फा क्या होता है 0.05 पे, 1.96 1.96। देखो यहाँ पे मैंने ये लिखा है जेड अल्फा बाई टू इज नथिंग बट एंड दैट शुड बी कंपेयर विद दी जेड कोफिशियंट लिखा है एब्सोल्यूट वैल्यू, एंड यू कैन कैलकुलेट द पी नॉर्म। ओके तो यहाँ पे हम करते हैं पी वैल्यू इक्वल टू पी नॉर्म इक्वल टू पी नॉर्म ही है ना, पी नॉर्म है सॉरी, प्रोबेबिलिटी दिया है तो आपको कट ऑफ पॉइंट मिलेगा, एंड कट ऑफ पॉइंट देंगे तो आपको प्रोबेबिलिटी मिलेगा, और यहाँ पे मैं ए बी एस डेड लिखता हूँ क्योंकि वो हमें पॉजिटिव चाहिए। तो ये सबकी पी वैल्यू आ गई, तो आप देखो पी वैल्यू 0.05 से कम कहाँ है, यहाँ पे है, ये है ये, तो ऑल इंटरसेप्ट आर सिग्निफिकेंट। लेकिन आप देखो ये नहीं साइज स्मॉल होगा बट सर। हाँ ये नहीं कंपेयर होगा। में यहाँ नहीं है, ये है, ये ये भी भी नहीं, नीचे वाला भी नहीं होगा, बराबर। नीचे वाला भी नहीं होगा। अच्छा पी वैल्यू ये नहीं होगा, 0.02 नहीं है, दिस टू नहीं ये पॉइंट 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 जीरो टू टू होगा, है। सॉरी पॉइंट हाँ टू पॉइंट ठीक टू होगा सर, पॉइंट है। तो टू होगा यहाँ पे आपको पी वैल्यू जो मिलती है उसके यस। बेस पे आप डिसीजन ले सकते हैं कि फूड चॉइस में देर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन द फूड, प्राइमरी फूड चॉइस इज ए बर्ड एज वेल एज दी फिश, व्हेन द एलिगेटर इज ए स्मॉल और लार्ज, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है वो कहाँ पे हैनकॉक में रहता है या कोई कंपेयर टू जॉर्जिया। तो यहाँ पे भी देखो सिर्फ चेंज कहाँ आ रहा है, तो यहाँ पे कि हैनकॉक एंड जॉर्जिया लेक में कहाँ पर फर्क पड़ रहा है, तो इनवर्टिब्रेट कंपेयर टू प्राइमरी फूड चॉइस फिश, तो यहाँ पे साइज क्या है स्मॉल कंपेयर टू लार्ज, तो ये पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या होगा, ऐड होगा, ऐड होगा तो स्मॉल एलिगेटर हैविंग ए हायर प्रेफरेंस ऑफ ए इनवर्टिब्रेट वर्सेस प्राइमरी फूड चॉइस इज अ फिश व्हेन इट इज कैप्चर्ड फ्रॉम दी हैनकॉक कंपेयर टू दी जॉर्जिया। ठीक है, सर इंटरप्रिटेशन एक बार फिर से समझाइए ना, समझ नहीं आया। आप कोई भी एक पी वैल्यू पकड़िए, लेट अस से मैं ये पी वैल्यू ले रहा हूं, कौन सी, ये वाला, ठीक है, ये ओके वाला पी वैल्यू किसके लिए है, लेक ओकला है, ओकला ओकला लेक इज कंपेयर टू द जॉर्जिया, तो ये दिखा रहा है कि द प्राइमरी फूड चॉइस है, ठीक है, दैट इज सिग्निफिकेंटली डिफर बिटवीन द ओकलावा लेक एंड ए जॉर्जिया लेक, और ये कोफिशियंट इसका क्या है, पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या है कि ओकलाहोमा में प्राइमरी फूड चॉइस किसकी बात कर रहे हैं, इनवर्टिब्रेट, तो इनवर्टेड इनवर्टिब्रेट की हैज द हायर प्रेफरेंस इन द ओकलावा लेक
कंपेयर टू दी जॉर्जिया नहीं हैंकॉक जॉर्जिया लेक, लेक जॉर्जिया हाँ जॉर्जिया विथ रेफरेंस टू द फिश। ठीक है, इसका मतलब जॉर्जिया लेक में क्या है, फिश का प्रेफरेंस ज्यादा है, जबकि ओकलावा लेक में किसका प्रेफरेंस ज्यादा है, इनवर्टिब्रेट। ठीक इनवर्टिब्रेट है, अब यही का इनवर्टिब्रेट यही सही हम आगे बढ़ते हैं तो पी वैल्यू कहाँ पे, ये देखो लार्ज एंड स्मॉल, तो ये क्या देखा रहा है कि भाई स्मॉल एंड लार्ज में देर इज अ सिग्निफिकेंस डिफरेंट, और यहाँ पे देखो साइज स्मॉल का कोएफिशिएंट ज्यादा है, इसका मतलब क्या हुआ, देर आर मोर एलिगेटर्स इन दी ओकलावा स्मॉल लेक हु आर स्मॉल ऑफ ए स्मॉल एंड दे आर हैविंग ए प्राइमरी इनवर्टिब्रेट फूड्स फूड स्पेसिस इज इनवर्टिब्रेट कंपेयर टू ओके दी फिश, और हम वो डेटा फाइल में देखते हैं तो ओकलावा लेक में आपको स्मॉल में शायद ज्यादा मिलेंगे, लेट अस वेरीफाई। है ओकलावा लेक में इनवर्टिब्रेट खाने वाले स्मॉल ज्यादा है, 2.3 है 11 कंपेयर टू दिस, यस सर एट हाँ और ये जॉर्जिया लेक में जाएंगे तो जॉर्ज में आपको क्या मिलेगा कंपेयर टू जॉर्ज की बात इनफिनिटी। तो ये आपको इंटरप्रिटेशन वो दे रहा है, और ये आप प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर सकते हैं, वैसे हम आपको बता रहे हैं कैसे करना है। तो यहां तक क्लियर हुआ, यस सर नाउ व्हाट इज माय टारगेट, माय टारगेट इज दैट आई विश टू कैलकुलेट दी वैल्यू हो गया, व्हाट इज योर माय प्रो आई विश टू फाइंड आउट दी प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ईच फूड चॉइस। ओके, तो फॉर दैट फर्स्ट आई हैव टू फाइंड आउट दी, व्हाट आई हैव टू फाइंड आउट बताइए, पाइजे पाइजे, लेकिन मुझे आर में कोड लिखना है ना, हाउ हाँ शुड आई, कैसे लिखेंगे ये पाइजे, तो सीधा यहाँ पे मैंने फॉर्मूला लिख दी, लेकिन उसको मुझे कैसे ले जाना है, हाउ शुड आई कैलकुलेट दी फर्स्ट, तो फर्स्ट आई हैव ए मेरे पास क्या है, फॉर्मूला में है एक्सपोनेंट ऑफ अल्फा जे प्लस बीटा डेस एक्स, मुझे एक पहले क्रिएट करना पड़ेगा ना अल्फा जे एंड बीटा डेस एक्स, कैसे क्रिएट करूं, तो हाँ अल्फा जे का कोएफिशिएंट लेटेस्ट से इट इज इंटरसेप्ट तो 1 है, बीटा में मेरे पास कितने वेरिएबल है स्मॉल ये इंटरसेप्ट, ठीक है, दूसरा कौन सा है लेक, तो लेक के अंदर मेरे पास कितने हैं, तो फोर लेट अस से दिस इज इंटरसेप्ट स्मॉल है तो 1, ठीक है, यस लार्ज है तो जीरो सॉरी लेक लार्ज नहीं, लार्ज नहीं लेक है, लेक के अंदर कितने हैं, हैनकॉक ओकलावा एंड कौन सा फोल्ड लार्ज है ट्रेफोर्ड, रिफोर्ड तो मुझे यहाँ पे 3 वेरिएबल क्रिएट करने पड़ेंगे ना उसके भी, एच ओ टी, तो ये आएगा 1 1 1, ठीक है, तो अब मुझे स्टडी क्या करना है, व्हाट आई एम लुकिंग फॉर, मैंने आपको कहा था कि एलिगेटर स्मॉल है, ठीक है, एलिगेटर इज ए स्मॉल एंड इट इज कैप्चर्ड फ्रॉम द लेक हैनकॉक, तो इसका मतलब मेरा जब भी दे रहा हूं तो एक्स क्या होगा, एक्स जीरो हैविंग दिस वैल्यू 1 स्मॉल है, इसका मतलब 1, ये 1 पहला किसका इंटरसेप्ट का, फिर ये स्मॉल का, अब लेक कौन सा है हैनकॉक, बाकी सारे क्या आएंगे 0 0, ठीक है, सपोज मैंने कहा कि नहीं हैनकॉक की जगह पे मेरे पास है ट्रेफोर्ड, तो ये क्या होगा एक्स जीरो इंटरसेप्ट का 1, एलिगेटर की साइज कितनी है स्मॉल, लेकिन मैं किसकी बात कर रहा हूं, जीरो ट्रैफोर्ड की तो 0 0 1 हो ट्रेफोर्ड जाएगा। की 0 0 1, ठीक है, तो आई हैव टू क्रिएट दिस एंड देन आई हैव टू कैलकुलेट दी एक्स जीरो डैश बीटा, ओके बीटा के अंदर क्या रहेगा, बीटा 0 बीटा 1 एंड बीटा 2, तो बीटा 0 इज फॉर द इंटरसेप्ट, बीटा 1 क्या है, इट इज फॉर द साइज,
एंड बीटा टू क्या है, इट इज फॉर दी लाइक क्या आएगा, ये भी 5 आएगा ना, एनकॉक, फिर ओक्लावा एंड नंबर कोरेपो, ऑफ तो बीटा थ्री एंड बीटा फोर, ठीक है, तीन ओके वेरियंट्स का मल्टीप्लाई होगा। तो अब हम चलते हैं आर में, कैसे करेंगे, तो कोऑफिशिएंट मेरे पास है ही, क्या है कोऑफिशिएंट, देखो कोऑफिशिएंट क्या है, अरे हमने इसको बीटा कहा है, बीटा ऑलरेडी आप देखो हर एक में कितना एलिमेंट है, 5 है ना, ठीक है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सिर्फ मुझे एक्स लिखना है, एक्स जीरो, तो एक्स जीरो किसके लिए है, व्हेन एलिगेटर इज स्मॉल एंड कैप्चर्ड फ्रॉम एनकॉक फ्रॉम लेक, सो आई एम असाइनिंग एक्स जीरो एज सी, वन फॉर द इंटरसेप्ट, वन फॉर द साइज इज स्मॉल दैट मीन्स वन, अगर लार्ज है तो जीरो लिखना पड़ेगा, हैनकॉक है तो प्रेजेंट वन है, बाकी जीरो जीरो ऑक्सफोर्ड एंड ओक्लावा एंड ट्रेफोर्ड इज जीरो। अब यस मैं यहाँ पे मेरे पास है, अगर मैं बीटा इंटू ये करूँ तो क्या मिलता है मुझे, देखो ये क्या मिल गया मुझे, सारा मिल गया, ऐसा है सही है, सही है कि गलत है, और एक्चुअली वो ट्रांसफोज आएगा ना उसका। पहले इसको मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और आपकी बात है इसको हम करेंगे तो ट्रांसपोर्ट करेंगे, फॉलो मी वेक्टर है, तो इसको मैट्रिक्स बनाना पड़ेगा बीटा को, एज को फैक्टर करके बीटा इक्वल टू एस डॉट पहले एक मैट्रिक्स आ गया, ये आपको मिल गया, क्या इसको मैं असाइन करूंगा, क्या कहूंगा इसको, अल्फा प्लस बीटा जो भी है, जस्ट ऐसे ही नाम दे दिया, ठीक है, और इसको हम ईटा भी कह सकते हैं ना, दिस इज माय ईटा, ठीक नाउ व्हाट वी डू, ईटा है तो हमें हर एक की प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करनी है, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, व्हाट इज माय इंटरेस्ट, आई एम इंटरेस्टेड टू फाइंड आउट दी, बताइए जल्दी फटाफट, एडिट कमांड यूज कर सकते हैं तो मुझे चाहिए फाई ऑफ बर्ड। इन्वर्टिबेट, फाई ऑफ इन्वर्टिबेट लेट अस से बर्ड लिख लो, यहाँ पे क्या आएगा, इज ए एक्सपोनेंट ऑफ बीटा 1 आएगा ना, और यहाँ पे ईटा को मैं कहता हूँ ईटा इक्वल टू एस डॉट वेक्टर, ठीक है, अभी मैं ईटा टाइप करता हूँ तो क्या होता है, एक सार, अब ये डिवाइड बाय क्या आएगा, 1 प्लस, हमने लास्ट कैटेगरी थी उसके अलावा बाकी जितनी भी कैटेगरी थी उनका हमें क्या करना है, सम सम ऑफ ई पावर अल्फा जे प्लस बीटा जे, ऐसा था ना, यस और नो, यस ऑडिबल, सर, यस सर। तो ये क्या हो गया, दिस इज दी फाई ऑफ बी,
ये तो नेगेटिव आ गया। क्यों नेगेटिव आया? क्योंकि यहाँ पे मेरी गलती है। क्या गलती है? वन प्लस एक्सपोनेंट ऑफ बीटा है एक्सपोनेंट ना, एक्सपोनेंट यस सर। तो एक्सपोनेंट वन प्लस, हाँ, सम ऑफ एक्सपोनेंट ऑफ बीटा, तो ये हो गया यहाँ पे। देखो ये आया 0.07। सिमिलरली पाई आई ऑफ इनवर्टिबेट क्या आएगा? तो इनवर्टिबेट कौन सी कॉलम में बैठा है? सेकंड इज इन द सेकंड, तो सेकंड डिवाइड बाय ये नीचे वाला क्या रहेगा? सेम रहेगा सब में, उसमें तो हम कुछ चेंज ही नहीं कर रहे हैं। ठीक है, फिर पाई आई ऑफ क्या निकालना है? अदर्स निकालना नॉट है फिर इनवर्टेबल, रेप्टाइल रेप्टाइल, रेप्टाइल रेप्टाइल के लिए, रेप्टाइल के लिए, अदर के फोर्थ लिए है, पहले तीन अदर है, के लिए थर्ड है। हाँ ईएक्सपी का थ्री डिवाइड बाय वन प्लस, बस यही सिंपल ही है, कोई इसमें ज्यादा चिंता करने जैसा नहीं है। एक थोड़ा समझ में आपका हो गया, बात खत्म हो गई। ओके ठीक है, एंड पाई आई ऑफ रेप्टाइल, तो लास्ट है। ये आपको एग्जाम में मैं मैन्युअली भी कैलकुलेट करने के लिए बोल सकता हूँ, अगर नहीं आया तो आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर सकते हैं ना। यस सर। आप अकेले ही जवाब दे रहे हैं जयसवाल, बाकी कोई नहीं दे रहा है। सो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ पाई ऑफ फिश तो इज सबका वन वन माइनस मैट्रिक्स, कर, वन माइनस कर पाई देंगे आई ऑफ बर्ड, एफ। हाँ पाई आई ऑफ इनवर्टिबेट, अदर्स एंड डक्टाइल, पाई आई ऑफ अदर्स अदर्स प्लस पाई आई ऑफ डक्टाइल। रेप्टाइल। तो इससे क्या पता चला? अब देखो, अगर मैं सबको साथ में ऐसे लिखता हूँ प्रॉबर्टी आई आई ऑफ बर्ड, आई आई ऑफ इनवर्टिबेट, आई आई ऑफ अदर, आई आई ऑफ रेप्टाइल, आई आई ऑफ फिश। तो पहले सेमी कोलन देना। ओके ओके, तो इन सब का वन ही आएगा टोटल। तो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट, तो ये क्या हुआ, इसका इंटरप्रिटेशन क्या हुआ? 7.8% ऑफ द एलिगेटर्स हु कैप्चर्ड फ्रॉम द हैंकॉक, हैंकॉक हुज साइज इज स्मॉल हुज साइज इज स्मॉल एंड फूड एंड हैव द प्रेफरेंस फूड food choice is फूड चॉइसेस bird, बर्ड bird हाँ compared to the large alligators captured in the Georgia lake. जो जो हाँ Similarly, 9.7% of the alligators who are of a small size captured from the Hancock lake. Hancock lake and choice is food preferences compared to fish compared to Georgia lake. Lake. And okay. हैंकॉक में 49% एलिगेटर्स जो मिले उसकी प्राइमरी फूड चॉइस क्या है? फिश है। फिश फिश है फिश। ठीक है, तो दिस इज द फूड चॉइस ऑफ द इनवर्टिब्रेट, फूड चॉइस ऑफ द सॉरी ये बर्ड की है, इनवर्टिब्रेट बर्ड की इनवर्टिब्रेट अदर एंड रेप्टाइल्स एंड फिश। तो आप मैं आपको वो दिखाता हूँ। ये आप ऐसे प्लॉट भी बना सकते हैं उनका, और एक कप आया था। ठीक है, यही लिखा है
वन प्लस सरेक का ई पावर सम किया हमने 0.23। द एस्टिमेटेड प्रोबेबिलिटी फॉर द रेप्टाइल बर्ड अदर्स एंड फिश आर 0.072 दिस दिस दिस। ठीक है, तो किसकी बात हो रही है कि भाई द एस्टिमेटेड प्रोबेबिलिटी दैट द लार्ज एलिगेटर इन द लेक हैनकॉक हैज इनवर्टिब्रेट एज द प्राइमरी फूड चॉइस, तो आप ये 0.23 निकाला। ठीक है, तो हमारे केस में हमने क्या लिया है, स्मॉल एलिगेटर लिया है कंपेयर टू लार्ज एलिगेट इन द लेक हैनकॉक हैज द प्राइमरी फूड चॉइस इज फिश, बर्ड इज 0.07, इनवर्टिब्रेट इज 0.09, अदर्स इज 0.27 एंड दिस। ओके, तो लिख सकते हैं कंक्लूजन भी आप उसी हिसाब से, किताब आपको जो दिया है उसको आपको ध्यान में रखना है। ओके, ये फर्स्ट प्राइस है उसकी जाओ के, दूसरा भी हो सकता है। यस बोलिए सर, ये पार्ट मेरे को एक्सप्लेन कर दीजिए ना सर, जहाँ से आप हम लोग ने सर मैट्रिक्स वाला पार्ट किया ना मल्टीप्लिकेशन सर, यहाँ से। हाँ सर, वो दो लाइन बता दीजिए ना, बीटा और ईटा वाला पार्ट सर, सर। हाँ सर, दोनों दोनों लाइन बीटा का। बीटा क्या है सर? एक्स जीरो से बताइए ना सर। क्या एक्स जीरो से बताने दो, एक जीरो। हाँ, एक जीरो में मैं आपको उधर ले जाऊँ तो एक जीरो में हमने आपको क्या कहा, सी हमारे पास बीटा में कितने एस्टिमेट है, तो भाई एक इंटरसेप्ट का आएगा, फिर हाँ बीटा जीरो, बीटा वन इज अपॉइंटेड विद द साइज, तो ये साइज का वेरिएबल, बाकी के सब इसके रहेंगे, कैटेगरी इसलिए एक इंटरसेप्ट पैरामीटर आया क्योंकि डमी बाकी के। ठीक है, अभी हैंड को लेक में कितने हैं, चार है, तीन चार ओक्लावा ट्रैपोर्ड रिकॉर्ड एंड बीटा थ्री एंड बीटा फोर। यस मेरा रेफरेंस, इसकी चार लेवल थे तो ये दैट इज आवर थ्री डमी वेरिएबल, इसके दो लेवल थे तो देयर आर वन डमी वेरिएबल, जितने कैटेगरी है माइनस वन डमी वेरिएबल उतने वेरिएबल आएंगे। तो मैंने कहा कि आई एम इंटरेस्टेड इन द कैप्चरिंग द इंफॉर्मेशन अबाउट द एलिगेटर हुज साइज इज स्मॉल, तो साइज स्मॉल है तो मुझे बीटा वन चाहिए अपने मॉडल में, और मैंने कहा कि नहीं वो हैनकॉक लेक से तो मुझे बीटा टू भी चाहिए, तो जब हैनकॉक लेक में है तो वो हैनकॉक में एलिगेटर होगा तो ओकलावा या ट्रेपोर्ट में तो होगा नहीं, तो मैंने उसको जीरो दे दिया। समझ में आया ना, ऐसा तो नहीं कि ये उड़ के उधर चला जाएगा सर, नहीं हो सकता है ना, तो किसी एक लेक की बात कर रहे हैं तो उसमें ही रहेगा तो वहाँ वन रहेगा, तो वहाँ वन है इसका मतलब बाकी जगह जीरो आएगा। अगर कोई आपको कहे नहीं मुझे तो ट्रेफोर्ड लेक का चाहिए बाकी रेस्ट ऑफ द थिंग, क्योंकि इनमें जीरो यहाँ पे स्मॉल है, कोई कहे नहीं मुझे तो लार्ज चाहिए तो लार्ज के लिए स्मॉल है, लार्ज एलिगेटर्स एंड फ्रॉम ट्रेफोर्ड लेक, तो यहाँ पे वन है, ये बीटा वन कोएफिशिएंट है, s इक्वल टू 1 रखेंगे तो क्या हुआ स्मॉल के लिए, 0 है तो वो कहां रेफरेंस कैटेगरी के अंदर चला गया बिकॉज़ 0 के साथ रिडंडेंट हो गया। ठीक है, दैट इज हाउ इट इज मेंशन एक जीरो। अब यहां पे मेरा जो बीटा मैंने निकाला था वो क्या है, मैट्रिक्स स्ट्रक्चर में नहीं था। ओके, इसलिए पहले उसको मैंने मैट्रिक्स स्ट्रक्चर में बनाया, और ठीक है रो कॉलम दिख रहे थे बट इट वाज नॉट मैट्रिक्स स्ट्रक्चर, तो मैंने हमारे पास क्या था, इट इज अ 4x5 का मैट्रिक्स था बीटा, चार कैटेगरी एंड पांच पैरामीटर ना, पैरामीटर हाँ। जीरो है उसमें कितना है 1 2 3 4, ये कॉलम वेक्टर 4x4 होगा ना, पांच है ना पैरामीटर, कौन यस सर 4, तो इसका क्या है 5x1 है, तो मुझे क्या मिलेगा 4x1 यहाँ पे चलते हैं देखते हैं क्या होता है। ठीक है, ये बीटा, तो मैं अब देखो मैं आपको बीटा प्रिंट कराता हूँ, तो क्या आया, आ गया ना, इट इज अ 4x5, 1 2 3 4 5। अब मैंने एक जीरो के साथ मल्टीप्लाई किया उसको ईटा, तो ये मुझे 4x1 मिलना चाहिए। ओके मिला 4x1, 1 2 ओके सर, यस सर, ये आ गया। तो अब मैंने वापस इसको क्या वेक्टर कर दिया, क्योंकि मैं जब उसको ईटा 1 कहूंगा तो वो नहीं समझेगा, मुझे इसको b,1 देना पड़ेगा, तो मैंने उसको वेक्टर बना दिया, और वेक्टर बनाया उसके बाद मैंने ईटा देखा तो
वेक्टर फॉर्म में. तो दिस इज ईटा वन, दैट मीन्स इट इज टॉकिंग अबाउट द बॉड. ईटा टू इज ओके टॉकिंग अबाउट द इनवर्टिब्रेट. ईटा थ्री इज टॉकिंग अबाउट द अदर्स. एंड ईटा फोर इज टॉकिंग अबाउट द रेप्टाइल. ठीक है. ओके यस सर. और प्रोबेबिलिटी की फॉर्मूला क्या है आप सब जानते हैं. यस सर. वन प्लस समेशन ऑफ एक्सपोनेंट ऑफ ईटा. तो ये मैंने क्या किया, सबका एक्सपोनेंट. तो ये क्या है एक्चुअली, अल्फा वन प्लस क्या है, ये हमारा जो अल्फा प्लस बीटा जे है ना फर्स्ट के लिए, तो जे इक्वल टू वन है तो पूरा ये है इसके अंदर है. फिर दूसरे में क्या है, ये है. तो हमारा इस टाइप का है बीटा जीरो वन प्लस क्या हुआ बीटा वन वन इंटू एस प्लस बीटा टू वन इंटू एच प्लस बीटा थ्री वन इंटू ओ प्लस बीटा फोर वन इंटू टी. यही हुआ ना हमारा, जिसको हम कहते थे अल्फा जे प्लस एक्स डैश और बीटा जे डैश एक्स. जे इक्वल टू वन लिया तो ये मैंने बाकी का जो है वन रखा है. अब जे टू आएगा तो बीटा जीरो टू प्लस बीटा जीरो सॉरी बीटा वन टू प्लस बीटा टू टू. ठीक है. बीटा थ्री टू एंड बीटा फोर टू. तो मतलब सेकेंड रो आएगा और सबका सम करेंगे 1010 मल्टीप्लाई करके. ठीक है. यही एक सही है कि नहीं. यस सर. और जहां जो प्रेजेंट है वहां पे वन आएगा, बाकी में जीरो आएगा. अगर हैंकॉक की बात कर रहे हैं तो ये जीरो हो जाएगा, और लार्ज की बात कर रहे हैं तो ये भी जीरो हो जाएगा. तो ये बात निकल जाएगा. सपोज इफ आई एम टॉकिंग अबाउट द स्मॉल, तो एक्चुअली कितना आएगा इनवर्टिब्रेट के लिए, बी जीरो वन प्लस बी वन वन प्लस हैंकॉक की बात करें तो बी टू वन, दैट्स ऑल. और इसका मुझे ई पावर लेना है. तो ये ऐसा है एक इनवर्टिब्रेट के लिए मिला, ऐसा मुझे अदर्स के मिलेगा, ऐसा मुझे रेप्टाइल के लिए मिलेगा, ऐसा मुझे बर्ड के लिए मिलेगा. उन सब का सम करके उसके अंदर वन ऐड करेंगे तब मुझे डिनोमिनेटर मिलता है. ये वाला देखिए ना, सबका सम जे इक्वल टू वन टू फोर. तो ये सबका सम वन करेंगे डिनोमिनेटर, और जिसका स्टडी करना है उसको ई पावर लिखो. तो मैंने क्या किया, मुझे इनवर्टिब्रेट का सम करना है तो ई ईटा वन लिखा मैंने, इसको मैंने ईटा कहा है, और उसका मैंने ईटा वन लिखा. और एक्सपोनेंट लिया कि नहीं, नहीं लिया तो गड़बड़ है. हाँ लिया है. नहीं लिया तो लिया है. लिया है. हाँ ओके, याद रहता है थोड़ा. ओके सो दिस इज द एक्सपोनेंट ऑफ द ईटा वन प्लस वन प्लस सम ऑफ ऑल एक्सपोनेंट ऑफ ऑल. तो ये जितने भी चारों चार है उनका एक्सपोनेंट लिया और सम, तो वही था अपना. फिर यहाँ पे सेकंड के लिए कर रहे हैं तो इनवर्टिब्रेट के आ गया, थर्ड के लिए कर रहे हैं तो अदर्स के लिए, इसलिए मैंने उसको असाइन नाम ऐसे किया तो मुझे समझ में आए. फिर रेप्टाइल के लिए कहाँ है, तो रेप्टाइल का फोर्थ है तो इसलिए मैंने फोर्थ सिलेक्ट किया. नीचे सब सेम रहता है. एंड मुझे फिश का करना है तो हम जानते हैं वन माइनस सबका सम करो तो मुझे फिश की प्रॉपर्टी मिलेगी. ठीक है. सो एनी क्वेरी, एनी क्वेश्चंस, एनीवन? हेलो. यस सर. एनी क्वेरी? हेलो सर. हेलो सर. बोलिए बोलिए सर. सर वो लास्ट में हम प्रोबेबिलिटीज की वैल्यू निकाले ना हमने, तो उसके उसका इंटरप्रिटेशन एक बार फिर से बताइए ना. इंटरप्रिटेशन हम क्या कहना चाह रहे हैं उसका. ये ऐसा है इंटरप्रिटेशन इसका, हम किसके बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट द स्मॉल एलिगेटर्स कैप्चर फ्रॉम हैनकॉक. यस सर. सारा कंपैरिजन हो रहा है कंपेयर टू द जॉर्जिया लेक और लार्ज एलिगेटर्स. तो हमने कहा कि 7.8% एलिगेटर्स स्मॉल एलिगेटर्स कैप्चर फ्रॉम द हैनकॉक लेक, देयर प्राइमरी फूड चॉइस इज बर्ड.
9.7% एलिगेटर्स, स्मॉल एलिगेटर्स वो कैप्चर्ड फ्रॉम द हैनकॉक लेक हुज प्राइमरी फूड चॉइस इज फिश, सॉरी इनवर्टिब्रेट. 0.27, that is 27.7% of small alligators captured from the Hancock Lake, their primary food choice is. Primary food choice is. Others. Others. And 5.6% alligators have the primary food choices of. And 49% of the small alligators captured from the Hancock have the primary food choice is a. स्मॉल भी है उसकी प्राइमरी फूड चॉइस भी क्या है फिश है. जो एलिगेटर्स है वो इसका अर्थ ये हुआ कि हैनकॉक लेक ऐसा है कि जहाँ पे फिश ज्यादा होगी. ओके फॉलोड बाय दी यहाँ पे अदर्स भी आप देखो प्रोटी ज्यादा है तो जब छोटे एलिगेटर्स को फिश नहीं मिलती है तो सेकेंड प्राइमरी चॉइस क्या हो जाती है ये. लेकिन यहाँ पे कोई कैटेगरी नहीं है इसलिए हम ऐसा नहीं बोल सकते एग्जैक्टली. तो अगर आपको स्मॉल एलिगेटर्स को सरवाइव करना है तो आपको फिशरीज का क्या स्टेटस है, फिशरीज को अलाउ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो वो सोचना है. तो जो भी गवर्नमेंट है दे मे थिंक वेदर द फिशरीज शुड बी अलाउड और नॉट, क्योंकि एलिगेटर्स नहीं रहेंगे तो भी उसकी गड़बड़ हो जाएगी. एलिगेटर्स को खाना नहीं मिलता है तो अब कहते हैं बड़ौदा के अंदर तो क्या है कि विश्वामित्री में से एलिगेटर्स बाहर आ जाते हैं रास्ते पे घूमने को मिलते हैं. So when they do not get the food, so of course they will come to the human place. Yes, sir. So to balance our ecologies and other things, this is a kind of a study. Similarly, ऐसे ही study हम कर सकते हैं कि भाई मुझे आज चार universities है तो चार universities में admission लेना है तो कौन सी university में कौन से level पे कौन सी condition में admission मिलता है. So you can identify your probability of getting admission. मेरे percentage इतने हैं, मेरा interviews में ये performance रहा है, मेरा बाकी के additional qualification ये है, मेरे पास fund इतना है, मेरा communication ये है. तो बहुत सारे criteria होते हैं ना. Foreign में आप पढ़ने जाते हैं तो क्या है, there are so many criteria. So what is the probability that I am going to get the admission? Recommend letter है तो उसको हम करते हैं कि भाई recommendation in a 5-point scaling, तो recommendation 4.5 के आसपास आ रहा है, तो what is the probability that you will get admission into the university है? तो higher probability है, तो आप क्या सोचेंगे? उसमें खर्च करेंगे ना admission के लिए? Yes sir. वरना कोई को unnecessary 20-25,000 खर्च करने के, पता ही admission नहीं मिलने वाला है, नहीं apply करने में क्या जाता है? 25,000 जाते हैं और कुछ नहीं जाता है. ठीक है? सिमिलरली आईपीओ में होता है, आईपीओ में तो ये सिंपली वो रहता है, उसमें तो फैक्टर की बात नहीं है, लेकिन किसी ने दो लॉट अप्लाई किया है, किसी ने पांच किया है, किसी ने एक किया है, तो कितने लोगों को वो लॉट लगते हैं, वो तो लॉटरी मेथड हो गया. लेकिन उसके साथ अगर कोई चीज़ आप इन्फ्लुएंशियल फैक्टर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं उसमें. तो व्हाट आई मीन टू टेल यू दैट यू कैन एसोसिएट the one problem with the several, आपके आसपास के domains को आपको देखना है and based on that you can decide कि which modeling should be suitable at what time. ठीक है. Any question? Thank you sir. No sir. Thank you sir. यहाँ 46 दिखा रहा है, यहाँ पे 38 दिखा रहा है. तो मैं आउट हो गया था इसलिए पता नहीं वेरीफाई करते.